गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। सकाल सकाल मुख्य समाचार पुणी थे आप समस्त को बहुत बहुत स्वागत। तो फ्रेंड्स सबुदिन परी आज सकाल प्रति खबर जाना आपण बहुत ही गुरुत्वपूर्ण अच्छी। उज्ज्वल गैस योजना बहुत बड़ अपडेट आसकि जाना आप समस्त निहाती जरूरी, नचेत परवर्ती समय आपण मैंने चाहिए भी गैस बुक आउ करें ना। तेणु से उपरे कौन अच्छी संपूर्ण अपडेट वीडियो देखिए आपने जानीपारे। ता छड़ा समस्त बहुत बड़ खुशी खबर कि कालिया योजनार टंका आपण फेरवाई पड़ो ना। जो मान पाखक भी नोटिस जाइए आहरी पुनर्बार आपण कालिया योजनार टंका मिलवाई जाऊँगी। तेणु से उपरे कौन अपडेट अच्छी संपूर्ण वीडियो देखिए आपने जानीपारे। ता सहित यही कोरोना समय चाषी मान बहुत बड़ खबर, बहुत बड़ खुशी खबर। मोदी सरकार चाषी मान एक बड़ उपहार आनीदेवाक जाऊँगी। तेणु से उपरे कौन अपडेट अच्छी संपूर्ण वीडियो आपने जानीपारे। एमती आज सकाल देश विदेश अनेक बड़ बड़ गुरुत्वपूर्ण खबर अपडेट ए वीडियो बास आपने अल्प समय मध्य पाइपर। एणु समस्त को अनुरोध करी फ्रेंड्स टिके समय दे वीडियो को निस्ताब शेष पर्यटन देखूँ। आज दिन में आपको खबर कागज पढ़ाई पड़ो ना, टीवी देखिए समय देवाक पड़ो ना। यही वीडियो अल्प समय मध्य सबकि देश विदेश गुरुत्वपूर्ण खबर अपडेट पाइपर। तो चलते फ्रेंड्स वीडियो को आरंभ करने पूर्व समस्त को अनुरोध, जब वीडियो आपको भल लगुच बास गोटे ही फ्रेंड्स निज आड़ लाइक करने आपण केवल गोटे लाइक ही आशा करुच्ची। तो चलते फ्रेंड्स बर्तमान डेरी करवानी आज वीडियो को आरंभ करवा। चाषी को मोदी उपहार पीएम किसान योजना रे 8.5 कोटी चाषी खाता को टंका पठाइला केंद्र सरकार। तेबे गतकाली पवित्र बलराम जयंती रे देशर अन्नदाता को बड़ आश्वस्ति आनी देइचंती केंद्र सरकार। प्राय 8.5 कोटी चाषी पाखरे पहुंची जाइए पीएम किसान योजनार षष्ठ किस्तिर 2000 टंका। तेबे डीबीटी जरिया सीधा सड़क चाषी खातार जमा होइछि 17,000 कोटी टंका। सेहीपरि कृषि भित्तिभूमिर विकास पाई 1 लाख कोटी टंका को स्वतंत्र पांठी घोषणा करा जाइछि। तेबे अधिक अमल पाई चाषी को सहज ऋण ठारू आरंभ करी उत्पादन परवर्ती परिचालना पाई एही टंका खर्च हेबो। चाषी आय को केमिति दुईगुणा करा जिवो ताहा सहर एवं ग्रामांचलर चाषी को बड़ बड़ सहर रे थिबा बजार सह जोड़िबा पाई केंद्र सरकार बड़ पदक्षेपर यह एक अंश। आसुची परवर्ती खबर। बिहार रे बन्यार कराल रूप, जीवन जीविका उपरे दाउ साधिला बन्या। तेबे बन्या केते भयंकर होई पारे बिहार दृश्य को देखिले सहजरे अनुमान करा जाई पारे। घर द्वार चाष जमी सबु पानी रे बुड़ी रहिछि एबे भी। तेबे जीवन विकल रे लोके घर द्वार छाड़ी चली जाइचंती। हजार हजार संख्या रे लोके एबे भी बासस्थान छाड़िचंती। बन्या एमिति दाउ साधिछि जे लोके जीवन जीविका मध्यरे छंदी होई जाइचंती। तेबे प्राय 73 लाख लोक बन्या रे प्रभावित होइचंती। 1223 पंचायत रे पसिछि पानी। नेपाल रु आसीथिबा नदी उत्तर बिहार देई प्रभावित हेउछि। तेबे शनिवार एथिरे बन्या आसीबा कारणरू ठप होई जाइछि जीवन यात्रा। तेबे कोसी, बागमती, कारेहो, कमला, बलन, गंडक एवं बुढ़ी गंडक नदी रे जलस्तर बढ़िबा कारणरू बिहार प्राय 16टी जिल्ला रे बन्या अति भयंकर रूप धारण करिछि। सोशल मीडिया रे नकली फॉलोअर्स एवं लाइक्स बढ़ाइबा पाई 75 लाख टंका खर्च करिसेंती बादशाह। तेबे बॉलीवुड अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत को देहांत परे परे बॉलीवुड इंडस्ट्री को नहीं गोटे पर गोटे बड़ खुलासा हेबारे लागिछि। एबे फिल्म इंडस्ट्री रो आउ एक बड़ खबर सामना को आसुछि। प्रसिद्ध रैपर बादशाह नकली फॉलोअर्स एवं लाइक्स बढ़ाइबा पाई 75 लाख टंका खर्च करिथिबार जଣା पड़िछि। तेबे गत मासरे क्राइम इंटेलिजेंस यूनिट एक राकेट को गिरफ्त करिथिला। एही राकेट टंका नै नकली फॉलोअर्स एवं लाइक्स सब बढ़ाउथिले। अनेक बॉलीवुड कलाकार एही राकेटर सहाय्य नै निजर फॉलोअर्स एवं लाइक्स बढ़ाइथिबार खबर सामना को आसीबा परे बादशाहଙ୍କ ना आगो सामना को आसीथिला। एबे से निजर फॉलोअर्स एवं लाइक संख्या को बढ़ाइबा पाई प्राय 75 लाख टंका खर्च करिथिबार जଣା पड़िछि। तेबे मुंबई पुलिस एबे रैपर बादशाहଙ୍କ समेत 20टी बड़ व्यक्तित्वक विरोध रे तदंत आरंभ करिछि। पाणीपाग को नहीं आसुछि परवर्ती खबर। आज 14 तारिख जाए राज्य में प्रबल वर्षा। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर सृष्टि होइतिबा लघुचाप प्रभाव में प्रबल रु अति प्रबल वर्षा हेबार पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। आज 14 तारिख जाए राज्यर विभिन्न जिले में प्रबल रु अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। तेबे आज पई कोरापुट, मालकानगिरी, नवरंगपुर, कलाहांडी एवं गजपति जिले में येलो वार्निंग जारी करा जाइछि। अगस्ट 15 दिन प्रधानमंत्री मोदी आत्मनिर्भर भारतर नूतन रूपरेख कथा उपस्थापन करेंगे। तेबे अगस्ट 15 तारिख दिन लाल किल्लार प्राचीर उपरू जाति को संबोधन करने बेले आत्मनिर्भर भारतर नूतन रूपरेख विषय उपस्थापना करेंगे बोली रविवार दिन प्रतिरक्षा मंत्री राजनाथ सिंह कहते। तेबे प्रतिरक्षा मंत्री कहते जे आत्मनिर्भर भारत लगी मोदी उपक्रम को प्रवर्तन करने को सरकार विभिन्न विभाग और मंत्रालय निष्ठापर भाव कार्य करुछंती। तेबे आत्मनिर्भर
भारत हेउची महात्मा गांधी स्वदेशी उद्यमर नुआ रूप। विजयवाड़ा कोविड केयर सेंटर रे निया मृतकों परिवार को 50 लाख टंका क्षतिपूरण देबे मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी। तेबे गतकाली सकाळे आंध्र प्रदेश विजयवाड़ा सहर रे थिबा कोविड केयर सेंटर रे निया लागिथिबा नै खबर मिलिथिला। एही दुर्घटना रे प्रथमे 7 जन कोरोना रोगी मृत्यु घटिथिबा बेले परवर्ती समय रे एहार संख्या 9 को वृद्धि पाइछि। तेबे एही घटना परे आंध्र प्रदेश मुख्यमंत्री वाईएस जगन मोहन रेड्डी मृतकों संपर्कीयों को 50 लाख टंकार क्षतिपूरण दियाजिबो नै घोषणा करिसेंती। आसुची बड़ खबर एणिकी रुमाल बांधिले मध्य फाइन देबे। एबे आपण जदि निजर प्राइवेट कार रे जाउचंती आ मास्क पिंधि नाहंती तो धरा पड़िले चालान कटिबो एवं जेल मध्य जाई पारंती। दिल्ली पुलिस एही गाइडलाइन को 2 व्हीलर रे जाउतबा लोकंक पई भी लागू करिछि। प्रकृत कथा हला अधिकांश लोक निजर बाइक रे बिना मास्क रे यातायात करूचंती। एबे कार यात्रींक पई सबुठु अधिक जरिमाना लागू होईछि। जदि कार रे 2 जण अछंती तो मास्क पिंधिबा निहाती जरूरी। पुलिस रो कहिबा हला कार निजर प्राइवेट स्पेस हेले गाड़ी रे जदि जनकरू अधिक लोक थांती तो संक्रमण हेबार विपद बढ़ी थाए। तेबे एही समय रे दिल्ली रे पुलिस गोटे दिन रे 1200 रु 1500 चालान मास्क न पिंधिबा कारणरू काटिछि। तेबे वर्तमान समय रे आपण माने जदि मास्क न पिंधि रुमाल व्यवहार करूचंती ताहाले मध्य आपण मानकू फाइन दबा पई पड़िबो। सावधान होई जांतु चासी माने चीन रो आसी पारे अजणा पार्सल। जमी रे बुणिले वर्ष वर्ष धरी नष्ट होई पारे फसल। कहा घर को भी आसी पारे एक अजणा बिहन भरा पार्सल। आउ एई बिहन पई पार्सल पहुंचुची चासीर घरे। बिहन पार्सल देखि खुशी होई जदि चासी एहाकू निज जमी रे बुणी दिए तेबे कथा सरिला। वर्ष वर्ष जाई से जमी रे आउ किछि चाष हेबनी। एबे एभଳି एक भय चारिआडे ग्रासीबारे लागिछि। ए नै केंद्र कृषि मंत्रालय सबु राज्यर सरकारंकू सतर्क कराई दैचंती। मंत्रालय पक्षरु कहा जायछि अमेरिका, कनाडा, लंडन, न्यूजीलैंड, जापान और किछि यूरोपीय देश रे एभଳି पार्सल पहुंचुची। तेबे गत किछि मास मध्य सारा विश्व रे एमिति हजार हजार बिहन पैकेट धरा जायछि। अमेरिका कृषि विभाग एहाकू ब्रशिंग स्काम बा एग्रीकल्चरल स्मगलिंग बोली कहूछि। एही मंजी अस्वाभाविक भावे फसल रे रोग सृष्टि करिवार आशंका रहिछि। एहा परिवेश, कृषि और सुरक्षा प्रति मध्य विपद सृष्टि करिपारे बोली आशंका करा जाउछि। कोरोना संकट समय रे चाषी को मोदी बड़ उपहार। प्रधानमंत्री घोषणा कले कृषि भित्तिभूमि पांठि पई 1 लाख कोटी टंका। कोरोना काल रे चाषी बड़ घोषणा करिसेंती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। कृषि भित्तिभूमि पांठि जरिया 1 लाख कोटीर सहायता राशि घोषणा करिसेंती प्रधानमंत्री चाषी पई। सेहीपरि प्रधानमंत्री किसान योजना रे चाषी को दिया जाइथिबा सहायता राशिर षष्ठ किस्ती गतकाली समस्तଙ୍କ पाखरे पहुंचीची। एथिरे प्राय 8.5 कोटी चाषी उपकृत होइचंती। एथिपई 17,100 कोटी टंका चाषी बैंक खाता को पठाई दिया जाइछि। तेबे गतकाली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंस जरिया कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमार एवं विभागर वरिष्ठ अधिकारी ए संपर्क में अधिकरू अधिक चाषी मानकर केमिति उन्नति करिहेबो ए संपर्क में आलोचना करिसेंती। कालिया योजना को नहीं आसुची बहुत बड़ा खबर। वर्तमान पई चाषी को आउ फेरैबा को पड़िबो नहीं कालिया टंका। कोरोनार स्थिति और खरीफ फसल को दृष्टि रखी वर्तमान पई चाषी को आउ कालिया टंका फेरैबा को पड़िबो नहीं। तेबे राज्य सरकारଙ୍କର ए निष्पत्ति संपर्क में रविवार कृषि विभाग पक्षरु समस्त जिल्लार कृषि अधिकारी को चिठी लिखि अवगत करा जायछि। तेबे पूर्वरु कालिया टंका फेरस्त करिबा पई चाषी मानकु सूचना दिया जायथिला। एथिपई कृषि विभाग पक्षरु बैंक अकाउंट नंबर सह विधिबद्ध भावे विज्ञप्ति मध्य प्रकाश पाइथिला। तेबे उल्लेखयोग्य कि भुवनेश्वर स्थित कृषि भवन में एक उच्च स्तरीय बैठक पर अयोग्य हिताधिकारी कालिया टंका फेराइबे बोली कृषि सचिव सौरभ गर्ग सूचना देइथिले। तेबे प्राय 51 लाख हिताधिकारी मध्यरु 98% योग्य हिताधिकारी रहिथिबा बेले केवल 50,000 अयोग्य हिताधिकारी को चिन्हट करा जाइथिबार बैठक में कहा जाइथिला। तेबे किछि हिताधिकारी निज आड़ू पाइथिबा कालिया टंका फेराई दैथिबा बेले आउ केतेक टंका फेराइबाकू कुहा जाइथिला से विज्ञप्ति रे। तेबे एही टंका फेराइबाकू हिताधिकारी मानकू बैंक अकाउंट नंबर मध्ये दिया जाइछि। तेबे सेमाने उक्त बैंक अकाउंट रे जमा करि परिबे कालिया टंका परवर्ती समय रे बोली कृषि सचिव सौरभ गर्ग कहिसेंती। एवं परवर्ती समय रे कालिया टंका जो योग्य हिताधिकारी माने अछंती सेमानकू बहुत शीघ्र सेमानकर गोटे नूतन लिस्ट करा जाई सेमानकू बहुत शीघ्र एई खरीफ फसल पई टंका दिया जिवो बोली उक्त बैठक रे से कहिसेंती। उज्ज्वला गैस सिलिंडर को नहीं आसिला नुआ नियम। एबे ओटीपी न देले मिलिबनी गैस सिलिंडर पाई एणिकी बाध्यतामूलक हैला ओटीपी। गैस सिलिंडर डेलीवरी रे हेउथबा ठकामी उपरे प्रतिबंधक लगाइबाकू गैस सिलिंडर को नहीं आसीची नुआ नियम। तेबे एही नुआ नियम अनुसार एणिकी ओटीपी देला परे जाई मिलिबो इंधन अर्थात आउ बिना ओटीपी रे कोनोसी उपभोक्ता को गैस सिलिंडर डेलीवरी करा जिवो नाही। ता छडा हिताधिकारी को फास्ट
एवं हाईटेक सेवा जगैबा पई एही नुआ व्यवस्था करा जाईची। बहुत जल्दी एही नुआ नियम को लागू करबा को जाउचंती केंद्र सरकार। तेबे एही नियम मुताबिक जेते पर्यंत उपभोक्ता निजे तार रजिस्टर मोबाइल नंबर रे आसीथिबा ओटीपी बा वन टाइम पासवर्ड को हकर को न देखेबे से जाई कंपनी तरफ रु तांको सिलिंडर डेलीवरी करा जिवो नाही। स्कूल खोलिबा को चलीची प्रस्तुति। अन्य पक्षे एक देश रे 15 दिन रे 97,000 शिशु कोरोना संक्रमित। सारा विश्व रे विभिन्न देश रे स्कूल खोलिबा को प्रस्तुति चलीची। तेबे आम देश रे मध्ये स्कूल खोलिबा नै योजना करा जाउची। किंतु अमेरिका रे जुलाई मासर शेष 15 दिन रे 97,000 शिशु कोरोना संक्रमित होइचंती। अमेरिकन एकेडमिक ऑफ पेडियाट्रिक्स रो एक रिपोर्ट रु एक सूचना मिलिची जे रिपोर्ट रे कहा जायछि अमेरिका रे मोट 50 लाख लोक कोरोना संक्रमित होइतिबा बेले तांको भितरे प्राय 3,38,000 केवल पिला रहिचंती। एही खबर सामना को आसीबा परे बे बहु विशेषज्ञ स्कूल खोलिबा निष्पत्ति को नै प्रश्न उठाइचंती। तेबे आपण मानके अभिभावक हिसाब रे जे वर्तमान समय रे स्कूल खोलिबा केते दूर ठीक ना ठीक हेबो नाही दया करी आपण मानकर मतामत कमेंट बॉक्स रे जणाया पई अनुरोध। बस एइतला फ्रेंड्स सकाळ सकाळ देश विदेश रो केते गुरुत्वपूर्ण खबर। आशा करूची भिडियोटी आपण मानको भल लागितिबो। तेबे फ्रेंड्स आपण मानक मध्यरु केते जण भिडियो को शेष पर्यंत देखिचंती दया करी तळे कमेंट करिया पई अनुरोध। मु बंती जानि पारुनी आपण माने शेष पर्यंत देखुचंती कि नाही। जदि आपण माने शेष पर्यंत देखितंती बस गोटे छोटिया कमेंट कर दियंतु जा फळे कि मु जानि परिबी एवं मु जो आपण मानक पई परिश्रम करिकि अपडेट दउची जानि परिबी कि जे मो परिश्रम मध्ये लागव होउची बोली। तो फ्रेंड्स आशा करूची भिडियोटी भल लागितिबो। भल लागितले गोटे निज तरफ रो लाइक करनेबे। आपण माने लाइक कले बहुत खुशी लागे बहुत मोटिवेट लागे एमति आपण मानक पई प्रतिदिन काम करिबा पई और वीडियो बनेबा पई। तो फ्रेंड्स आपण मानक केवल गोटे लाइक ही आशा करूची। ताछडा फ्रेंड्स काली पुनी ठीक एही समय देखाबो। चैनल जदि नुआ आस्थांती सब्सक्राइब कर रखंतु एमिति प्रतिदिन सकाळ सकाळ देश विदेश रो गुरुत्वपूर्ण खबर अपडेट आम चैनल पाइबा पई। धन्यवाद।